Hey my people, welcome back to my channel. So today we are going to Haridwar, our school tour vlog day 1. पहली बार यही मिले थे। सर आप तो ये कैटरीना कहाँ गई? एक नंबर पे आ गए। चाबी की लगाओ इसमें। फाइनली हमें हमारा रूम मिल गया है। गाइस आज हमारा रूम देख सकते हो। हमारा रूम ये है। टड़ा 2 मिनट में तैयार हो गए। मेरा मोबाइल लगा था इसे। भैया टेम्पो वाला किधर गया हमारे? अबे जाना कहाँ? जितने कूल हम यहाँ पे लग रहे हैं ना उतना हम है नहीं। हम लोग घूम गए हैं, हमारे होल स्कूल ग्रुप से हम घूम गए और फिर भी हम चिल कर रहे, व्लॉग बना रहे। मतलब हमको टेंशन ही नहीं कि हमारे टीचर्स है कहाँ, हमारे साथ के बच्चे कहाँ हैं। मतलब भाई नेक्स्ट लेवल क्रेजी पीपल यार। शांतिर्भवतु श्रीमन्महागणाधिपतये नमः लक्ष्मी नारायणाभ्यां नमः उमामहेश्वराभ्यां नमः ओम नमः शिवाय नमः शिवाय नमः शिवाय ओम नमः शिवाय हर हर भोले नमः शिवाय रामेश्वराय शिव रामेश्वराय हर हर भोले नमः शिवाय रामेश्वराय शिव रामेश्वराय हर हर भोले नमः शिवाय। फाइनली अब हमें होश आ गया कि हमारे टीचर्स घूम गए और अब हम टीचर्स को ढूंढते हैं। बीच का वीडियो थोड़ा घूम गया इसलिए उसे स्किप कर देना। बाकी अब हम होटल वापस जा रहे हैं। मेरा तो पूरा अरे नाचना। ओए ये सामने ऐसा कर। तू रोरी वाली रोरी क्या लेगा रे? अरे बेले जाने रोरी क्या लेगा रे? अली बेले जाने वाले। अरे मंगे कभी डांस अरे खाऊं पीऊं ऐश करूं मेरी मर्जी, हैश करूं कैश करूं मेरी मर्जी,
तू मुझे पापा बोले तेरी मर्जी, तेरा दूसरा मैं पापा चाहे हूँ मैं फर्जी। अरे रोड पे कोठी हो, कोठी में गाड़ी हो, गाड़ी के अंदर एक कन्या कवारी हो, एसी हो ऑन और बंद जे बारी हो, डिम डिम लाइट थोड़ी जगह जगह। अरे